आज ही सब्सक्राइब कर दें मेरे चैनल ब्यूटी एंड हेल्थ टिप्स को और साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए लेटेस्ट वीडियो के अपडेट पाने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है। हाय गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ब्यूटी एंड हेल्थ टिप्स। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ दो ऐसी रेमेडी शेयर करने वाली हूं जिनमें से कोई भी एक रेमेडी अगर आप फॉलो करते हैं तो आप पुरानी से पुरानी सर्दी, खांसी, जुकाम से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, इन दोनों रेमेडीज को तैयार करने के लिए जो भी इंग्रेडिएंट मैंने लिए हैं आपके किचन में ऑलवेज अवेलेबल होंगे। तो दोस्तों, अब ज्यादा बातें नहीं करते हैं और इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि सर्दी का मौसम है और सर्दी खांसी से छुटकारा पाना है तो ज्यादा टाइम बर्बाद नहीं करना है। इस नुस्खे को देखिए कैसे बनाना है और इसे ट्राई कीजिए, अपने एक्सपीरियंस मुझे जरूर बताइए। तो आइए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि सर्दी, खांसी, जुकाम से आप अपना बचाव कैसे कर सकते हैं। आज की वीडियो में मैं अदरक के साथ दो ऐसी होम रेमेडीज आपको तैयार करके दिखाऊंगी जिसको अगर आप रेगुलर कुछ दिन लेते हैं तो आप सर्दी, खांसी, जुकाम से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर पुरानी से पुरानी खांसी है अगर आपको, या फिर जुकाम है, जो कितनी भी आप मेडिसिन खा चुके हो लेकिन आपको आराम नहीं आ रहा है, तो आप इन होम रेमेडीज में से कोई भी एक होम रेमेडी को जरूर ट्राई करके देखिएगा। आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर मैं अदरक ले रही हूँ। अदरक के अंदर एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि कोल्ड कफ के खिलाफ जो है फाइट करती है। तो बहुत ही बढ़िया है अदरक का रिजल्ट सर्दी, खांसी, जुकाम से बचने के लिए। सर्दी के सीजन में बहुत ही फायदेमंद होता है। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं अदरक को इस पील ऑफ करके अच्छे से ग्रेट कर लेती हूँ। मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। अब मैं इसे ग्रेट कर लेती हूँ। ये अदरक मैंने यहाँ पर ग्रेट कर लिया है और अब मैं इसका जूस निकाल लेती हूँ इस तरह से। आप चाहें तो इसको छलनी की हेल्प से भी सेपरेट कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे अपनी मुट्ठी में कर रही हूँ ताकि अच्छे से ये निकल पाए। अदरक का जूस सर्दियों में हमारी सेहत के लिए बहुत फायदेमंद होता है। सर्दी, खांसी, जुकाम से ये हमारा बचाव करता है। तो ये जूस मैंने यहाँ निकाल लिया है और इसको मैं, ये करीब 1.5 चम्मच के करीब होगा ये। अब मैं इसे दो रेमेडीज में यूज करूंगी। फर्स्ट रेमेडी को बनाने के लिए मैं सबसे पहले यहाँ पर एक क्लीन बाउल में 1/2 स्पून के करीब अदरक का जूस ले रही हूँ। अब इसमें जो सेकंड इंग्रेडिएंट मैं ऐड करने वाली हूँ वो है हनी। हनी मैंने यहाँ डाबर का लिया है, आप कोई भी हनी ले सकते हैं। मैंने ये देखा है कि दोस्तों कि ये जो डाबर वाला है ये विंटर सीजन में बिल्कुल सही रहता है, जमता नहीं है। जितना हमने यहाँ पर अदरक का जूस लिया है उससे थोड़ा सा ज़्यादा हम यहाँ पर लेंगे हनी। इन दोनों चीज़ों को अब मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। हनी जो होता है वो सर्दियों में बहुत फायदेमंद होता है सर्दी, खांसी, जुकाम से छुटकारा पाने के लिए। ये बहुत पुराना नुस्खा है दोस्तों। दादी नानी हमारी जो थी बचपन में, जब हमें खांसी, जुकाम होता था तो वो इसी नुस्खे को हमें देती थी, जिससे हमारा सर्दी, खांसी, जुकाम बहुत जल्दी ठीक हो जाता था। लेकिन आजकल जो जनरेशन है वो ज़्यादातर मेडिसिन में बिलीव करते हैं, इन नुस्खों को वो भूल गए। तो आज की वीडियो में मैं आपको याद दिला दूं दोस्तों कि ये पुराना नुस्खा जो है इतना ज़बरदस्त रिजल्ट है इसका। आप इसको जरूर फॉलो करके देखिए, आपकी सर्दी, खांसी, जुकाम पुरानी से पुरानी ठीक हो जाएगी। अब ये दोनों चीज़ें हमारी यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो गई है। हमने इसे कैसे लेना है दोस्तों, आप दिन में इसे 2 बार 1/2 स्पून लीजिए। आपका सर्दी, खांसी, जुकाम 2 दिन के अंदर गायब हो जाएगा। आप इसे इकट्ठा बनाकर पूरे दिन के लिए या 2 दिन के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं। आप अदरक की मात्रा और शहद की मात्रा ज़्यादा ले लीजिए और एक कंटेनर में इसे बनाकर रख लीजिए। 2 दिन उसे लीजिए, फिर फ्रेश बना लीजिए। तो दोस्तों, आप इसे जरूर ट्राई कीजिएगा, बहुत बढ़िया रिजल्ट आपको मिलेगा। अब जानते हैं कि सेकंड रेमेडी को बनाने के लिए हमें क्या चाहिए। सेकंड रेमेडी को बनाने के लिए मैं यहाँ पर 1 स्पून अदरक का जूस ले रही हूँ।
इसके अंदर जो सेकंड इंग्रेडिएंट मैं ऐड करने वाली हूँ वो है मुलेठी पाउडर। मुलेठी के अंदर ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपकी पुरानी से पुरानी खांसी को बहुत जल्दी ठीक कर देती है। ये मैंने यहाँ पर मुलेठी का पाउडर लिया है। आप यहाँ पर साबुत मुलेठी भी ले सकते हैं, उसे फिर आप घर पीसोगे तो वो ज़्यादा मेहनत हो जाएगी, तो आप मुलेठी पाउडर भी ले लीजिए। यहाँ पर मैं ले लेती हूँ 1 स्पून मैंने यहाँ अदरक का जूस लिया है, तो यहाँ पर मैं ½ स्पून के करीब मुलेठी पाउडर लूंगी। लास्ट इंग्रेडिएंट फिर से मैं रिपीट कर रही हूँ, हनी ले रही हूँ। हनी के बिना तो हर एक सर्दी खांसी जुकाम का नुस्खा अधूरा है दोस्तों। इससे टेस्ट भी अच्छा हो जाता है, इसको लेना आसान लगता है, टेस्टी भी लगता है। तो ये मैंने यहाँ पर ½ स्पून ले लिया है हनी। अब इन तीनों चीजों को अब मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। ये हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने इसे कैसे लेना है। दिन में 2 बार ½ स्पून लीजिए। किसी भी टाइम आप ले सकते हैं इसको, खाना खाने के बाद या पहले, किसी भी टाइम पे आप इसे कंज्यूम कर सकते हैं। बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आप अगर इस नुस्खे को नहीं लेना चाहते तो आप साबुत मुलेठी को मुंह में डालकर अगर चूसते हैं तो सूखी खांसी उससे बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। अचानक से जैसे कहीं आप बाहर जा रहे हो और आपको वहाँ पर खांसी हो जाती है तो अपने पास सूखी मुलेठी जरूर रखिए दोस्तों। उसको आप मुंह में रखेंगे, उसी टाइम आपकी खांसी जो है रुक जाएगी, ठीक होने लगेगी। तो दोस्तों इस रेमेडी को जरूर ट्राई कीजिएगा, बहुत बढ़िया रिजल्ट आपको इसका मिलने वाला है। ये मैंने आज आपको 2 रेमेडीज बताई हैं सर्दी खांसी जुकाम से छुटकारा पाने के लिए। आप इन दोनों में से कोई भी होम रेमेडी अगर 2 से 3 दिन भी रेगुलर यूज करते हैं तो आपका पुराने से पुराना सर्दी खांसी जुकाम ठीक हो जाएगा। तो आई होप आपको आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी दोस्तों। पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। और व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर पर मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching. Stay happy and healthy. Bye bye.